हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। जैसे कि आप सब जानते हैं, इस टाइम खांसी ज़ुकाम कितना ज़्यादा हर घर में हो रहा है, हर इंसान को। तो दोस्तों, आज हम आपको बताने वाले हैं कि घरेलू नुस्खे, एक बार आप इसको ट्राई करके देखिए तो आपको ज़रूर फ़ायदा मिलेगा। तो दोस्तों, ये है हमारी लौंगे 8-10 जो हम इनको गैस ऑन कर लेते हैं। इन्हें चलाते रहना है जिससे कि अच्छे से ये भुन जाए। दोस्तों, लौंगे तो हर किसी के घर में होती हैं और ये तो हर किसी के किचन में तैयार रहती है हमेशा, हर वक्त। कभी भी आपको लगे ऐसा कि किसी को खांसी या ज़ुकाम है, दोस्तों किसी से खांसी ना जाए तो आप एक फेरे ये ज़रूर ट्राई करें। देखना, इससे आपको बहुत अच्छा फ़ायदा मिलेगा। बार ये ज़रूर ट्राई करें और हमें कमेंट में ज़रूर लिख के बताएं कि हमारा ये घरेलू नुस्खा आपके कैसे काम आया। ये देखिए, ये भुनने लगी है अच्छे से। खूब इन्हें तेज़ कर लेना है जिससे कि ये हमारी पीसने में आसानी है। ये देखिए, भुन गई हमारी लौंगे अच्छे से। अब हम गैस ऑफ कर देते हैं। तो दोस्तों, अब हम इसको अच्छे से पीस लेते हैं। आप लोग इसको इमाम दस्ते में भी पीस सकते हैं। हमारी लौंगे ये भुनने के बाद आसानी से पिस जाती है। इसका अच्छे से बारीक पाउडर बना लेते हैं। ये देखिए, ये पाउडर अच्छे से सब बन चुका है। अब इसको हम एक कटोरी में कर लेते हैं। दोस्तों, एक चीज़ इसमें और मिलानी है, तो शहद आप हमेशा आपके घर में रखोगा, किचन से ले सकते हैं। और 1 चम्मच इसमें शहद मिलाना है। ये देखिए, अब इसको हम अच्छे से मिला लेते हैं। अगर आपकी लौंगे ज़्यादा हैं तो इसमें आप और शहद ऐड कर सकते हैं। ये हमारा दवाई बन गई। आप इतनी दवाई 2 टाइम में खा सकते हैं। ज़्यादा भी नहीं खानी है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा गर्म होती है। तो दोस्तों, ये हमारी खांसी की दवाई तैयार हो गई। एक बार आप घर पे ज़रूर ट्राई करें और हमें कमेंट में लिख के ज़रूर बताएं कि हमारी ये दवाई कैसी आपको लगी। वीडियो हम यहीं ख़त्म करते हैं। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।